अंतिम किरण जब मंदिर की सीढ़ियों पर ठहर कर धीरे धीरे ओझल हो गई, तब लगा जैसे दिन अपने साथ मेरी आखिरी मुस्कान भी ले गया। आकाश में चांद तो निकला, मगर उसकी चांदनी में वो अपनापन नहीं था जो कभी तुम्हारी आंखों में दिखाई देता था। हवाएं चलती रही, पेड़ झूमते रहे, नदी बहती रही, पर मेरे भीतर समय जैसे किसी एक अधूरे क्षण में ठहर गया। मैंने सोचा था कि स्मृतियां समय के साथ धुंधली हो जाएंगी, मगर हुआ इसके विपरीत। हर बीतता दिन तुम्हारी याद को और स्पष्ट करता गया। तुम्हारी हंसी आज भी उतनी ही ताजा सुनाई देती है, जैसे किसी दूर बैठे गायक ने अभी अभी कोई पुराना राग छेड़ा हो। तुम्हारी खामोशी भी मेरे लिए एक संपूर्ण गीत थी, जिसे मैं आज तक भूल नहीं पाया। कभी इसी आंगन में बसंत उतरता था, आम्र मंजरी की सुगंध हवा में घुलती थी, कोयल की तान सुबह को जगाती थी, और मन में अनगिनत स्वप्न जन्म लेते थे। आज वही आंगन सूना है, दीप जलता है, पर उसका प्रकाश भी जैसे अपने ही धुएं में खो जाता है। फूल खिलते हैं पर उनकी महक तक पहुंचने से पहले ही विरह की आहों उन्हें अपने साथ बहा ले जाती है। मैंने तुम्हें दोष देने की बहुत कोशिश की, लेकिन हर बार अपना ही दिल मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। उसने कहा, सच्चा प्रेम हिसाब नहीं रखता, वो शिकायतों की भाषा नहीं जानता, वो तो बस स्मृतियों के दीप जलाता है, और अंधेरे में भी किसी की सलामती की प्रार्थना करता रहता है। रातें अब पहले जैसी नहीं रही, पहले वे सपनों का आंगन थी, अब वे प्रतीक्षा का मठ बन गई है। हर पहर एक नई तड़प लेकर आता है, हर घड़ी की टिक टिक ऐसा लगता है जैसे कोई अनसुना आलाप बार बार उसी पीड़ा को दोहरा रहा हो। मैं खिड़की खोल कर आसमान देखता हूँ और सोचता हूँ, क्या उसी चांद को तुम भी देख रहे हो? कभी किसी पुराने रास्ते से गुजरता हूँ तो पत्तों की सरसराहट में तुम्हारे कदमों की आहट सुनाई देती है। किसी मंदिर की घंटी बजती है तो लगता है जैसे तुम्हारी आवाज ने मुझे पुकारा हो। लेकिन जब मुड़कर देखता हूं वहां सिर्फ हवा होती है और मेरा अकेलापन। विरह का अपना एक संगीत होता है, उसमें तेज स्वर नहीं होते, वो धीरे धीरे आत्मा में उतरता है। किसी राग भैरवी की अंतिम तान की तरह मन में ठहर जाता है। उसमें आंसू भी होते हैं, प्रार्थना भी।
और एक ऐसी शांति भी जो केवल बहुत गहरे दुख के बाद जन्म लेती है। यदि कभी तुम्हें मेरी याद आए तो मुझे उस व्यक्ति की तरह याद करना जिसने तुम्हें पाने से अधिक तुम्हारी मुस्कान को चाहा, जिसमें अपने हिस्से के सुख से पहले तुम्हारी खुशी की कामना की, जिसने बिछड़ कर भी तुम्हारे लिए कोई कटु शब्द नहीं रखा। समय शायद एक दिन इस दर्द की धार को कुंद कर देगा, पर प्रेम की गरिमा को नहीं मिटा। अंतिम किरण जब मंदिर की सीढ़ियों पर ठहर कर धीरे धीरे ओझल हो गई, तब लगा जैसे दिन अपने साथ मेरी आखिरी मुस्कान भी ले गया। आकाश में चांद तो निकला मगर उसकी चांदनी में वो अपनापन नहीं था जो कभी तुम्हारी आंखों में दिखाई देता था। हवाएं चलती रही, पेड़ झूमते रहे, नदी बहती रही, पर मेरे भीतर समय जैसे किसी एक अधूरे क्षण में ठहर गया। मैंने सोचा था कि स्मृतियां समय के साथ धुंधली हो जाएंगी, मगर हुआ इसके विपरीत। हर बीतता दिन तुम्हारी याद को और स्पष्ट करता गया। तुम्हारी हंसी आज भी उतनी ही ताजा सुनाई देती है जैसे किसी दूर बैठे गायक ने अभी अभी कोई पुराना राग छेड़ा हो। तुम्हारी खामोशी भी मेरे लिए एक संपूर्ण गीत थी जिसे मैं आज तक भूल नहीं पाया। कभी इसी आंगन में बसंत उतरता था, आम्र मंजरी की सुगंध हवा में घुलती थी, कोयल की तान सुबह को जगाती थी और मन में अनगिनत स्वप्न जन्म लेते थे। आज वही आंगन सूना है, दीप जलता है, पर उसका प्रकाश भी जैसे अपने ही धुएं में खो जाता है। फूल खिलते हैं पर उनकी महक तक पहुंचने से पहले ही विरह की आहें उन्हें अपने साथ बहा ले जाती है। मैंने तुम्हें दोष देने की बहुत कोशिश की, लेकिन हर बार अपना ही दिल मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। उसने कहा, सच्चा प्रेम हिसाब नहीं रखता, वो शिकायतों की भाषा नहीं जानता, वो तो बस स्मृतियों के दीप जलाता है और अंधेरे में भी किसी की सलामती की प्रार्थना करता रहता है। रातें अब पहले जैसी नहीं रही, पहले वे सपनों का आंगन थी, अब वे प्रतीक्षा का मठ बन गई है। हर पहर एक नई तड़प लेकर आता है, हर घड़ी की टिक टिक ऐसा लगता है जैसे कोई अनसुना आलाप बार बार उसी पीड़ा को दोहरा रहा हो। मैं खिड़की खोल कर आसमान देखता हूँ और सोचता हूँ, क्या उसी चांद को तुम भी देख रहे हो? कभी किसी पुराने रास्ते से गुजरता हूँ
तो पत्तों की सरसराहट में तुम्हारे कदमों की आहट सुनाई देती है। किसी मंदिर की घंटी बजती है तो लगता है जैसे तुम्हारी आवाज ने मुझे पुकारा हो। लेकिन जब मुड़कर देखता हूं, वहां सिर्फ हवा होती है और मेरा अकेलापन। विरह का अपना एक संगीत होता है, उसमें तेज स्वर नहीं होते, वो धीरे धीरे आत्मा में उतरता है। वो किसी राग भैरवी की अंतिम तान की तरह मन में ठहर जाता है। उसमें आंसू भी होते हैं, प्रार्थना भी, और एक ऐसी शांति भी जो केवल बहुत गहरे दुख के बाद जन्म लेती है। यदि कभी तुम्हें मेरी याद आए तो मुझे उस व्यक्ति की तरह याद करना जिसने तुम्हें पाने से अधिक तुम्हारी मुस्कान को चाहा, जिसमें अपने हिस्से के सुख से पहले तुम्हारी खुशी की कामना की, जिसने बिछड़ कर भी तुम्हारे लिए कोई कटु शब्द नहीं रखा। समय शायद एक दिन इस दर्द की धार को कुंद कर देगा, पर प्रेम की गरिमा को नहीं मिटा। अंतिम किरण जब मंदिर की सीढ़ियों पर ठहर कर धीरे धीरे ओझल हो गई, तब लगा जैसे दिन अपने साथ मेरी आखिरी मुस्कान भी ले गया। आकाश में चांद तो निकला, मगर उसकी चांदनी में वो अपनापन नहीं था जो कभी तुम्हारी आंखों में दिखाई देता था। हवाएं चलती रही, पेड़ झूमते रहे, नदी बहती रही, पर मेरे भीतर समय जैसे किसी एक अधूरे क्षण में ठहर गया। मैंने सोचा था कि स्मृतियां समय के साथ धुंधली हो जाएंगी, मगर हुआ इसके विपरीत। हर बीतता दिन तुम्हारी याद को और स्पष्ट करता गया। तुम्हारी हंसी आज भी उतनी ही ताजा सुनाई देती है, जैसे किसी दूर बैठे गायक ने अभी अभी कोई पुराना राग छेड़ा हो। तुम्हारी खामोशी भी मेरे लिए एक संपूर्ण गीत थी, जिसे मैं आज तक भूल नहीं पाया। कभी इसी आंगन में बसंत उतरता था, आम्र मंजरी की सुगंध हवा में घुलती थी, कोयल की तान सुबह को जगाती थी, और मन में अनगिनत स्वप्न जन्म लेते थे। आज वही आंगन सूना है, दीप जलता है, पर उसका प्रकाश भी जैसे अपने ही धुएं में खो जाता है। फूल खिलते हैं पर उनकी महक तक पहुंचने से पहले ही विरह की आहों उन्हें अपने साथ बहा ले जाती है। मैंने तुम्हें दोष देने की बहुत कोशिश की, लेकिन हर बार अपना ही दिल मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। उसने कहा, सच्चा प्रेम हिसाब नहीं रखता, वो शिकायतों की भाषा नहीं जानता, वो तो बस स्मृतियों के दीप जलाता है
और अंधेरे में भी किसी की सलामती की प्रार्थना करता रहता है। रातें अब पहले जैसी नहीं रही, पहले वे सपनों का आंगन थी, अब वे प्रतीक्षा का मठ बन गई है। हर पहर एक नई तड़प लेकर आता है, हर घड़ी की टिक टिक ऐसा लगता है जैसे कोई अनसुना आलाप बार बार उसी पीड़ा को दोहरा रहा हो। मैं खिड़की खोल कर आसमान देखता हूँ और सोचता हूँ, क्या उसी चांद को तुम भी देख रहे हो? कभी किसी पुराने रास्ते से गुजरता हूँ तो पत्तों की सरसराहट में तुम्हारे कदमों की आहट सुनाई देती है। किसी मंदिर की घंटी बजती है तो लगता है जैसे तुम्हारी आवाज ने मुझे पुकारा हो। लेकिन जब मुड़कर देखता हूँ, वहां सिर्फ हवा होती है और मेरा अकेलापन। विरह का अपना एक संगीत होता है, उसमें तेज स्वर नहीं होते, वो धीरे धीरे आत्मा में उतरता है। वो किसी राग भैरवी की अंतिम तान की तरह मन में ठहर जाता है। उसमें आंसू भी होते हैं, प्रार्थना भी, और एक ऐसी शांति भी जो केवल बहुत गहरे दुख के बाद जन्म लेती है। यदि कभी तुम्हें मेरी याद आए तो मुझे उस व्यक्ति की तरह याद करना जिसने तुम्हें पाने से अधिक तुम्हारी मुस्कान को चाहा, जिसमें अपने हिस्से के सुख से पहले तुम्हारी खुशी की कामना की, जिसने बिछड़ कर भी तुम्हारे लिए कोई कटु शब्द नहीं रखा। समय शायद एक दिन इस दर्द की धार को कुंद कर देगा, पर प्रेम की गरिमा को नहीं मिटा। अंतिम किरण जब मंदिर की सीढ़ियों पर ठहर कर धीरे धीरे ओझल हो गई, तब लगा जैसे दिन अपने साथ मेरी आखिरी मुस्कान भी ले गया। आकाश में चांद तो निकला मगर उसकी चांदनी में वो अपनापन नहीं था जो कभी तुम्हारी आंखों में दिखाई देता था। हवाएं चलती रही, पेड़ झूमते रहे, नदी बहती रही, पर मेरे भीतर समय जैसे किसी एक अधूरे क्षण में ठहर गया। मैंने सोचा था कि स्मृतियां समय के साथ धुंधली हो जाएंगी, मगर हुआ इसके विपरीत। हर बीतता दिन तुम्हारी याद को और स्पष्ट करता गया। तुम्हारी हंसी आज भी उतनी ही ताजा सुनाई देती है जैसे किसी दूर बैठे गायक ने अभी अभी कोई पुराना राग छेड़ा हो। तुम्हारी खामोशी भी मेरे लिए एक संपूर्ण गीत थी जिसे मैं आज तक भूल नहीं पाया। कभी सी आंगन में बसंत उतरता था, आम्र मंजरी की सुगंध हवा में घुलती थी, कोयल की तान
मुस्कान सुबह को जगाती थी और मन में अनगिनत स्वप्न जन्म लेते थे। आज वही आंगन सूना है, दीप जलता है, पर उसका प्रकाश भी जैसे अपने ही धुएं में खो जाता है। फूल खिलते हैं पर उनकी महक तक पहुंचने से पहले ही विरह की आह उन्हें अपने साथ बहा ले जाती है। मैंने तुम्हें दोष देने की बहुत कोशिश की, लेकिन हर बार अपना ही दिल मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। उसने कहा, सच्चा प्रेम हिसाब नहीं रखता, वो शिकायतों की भाषा नहीं जानता, वो तो बस स्मृतियों के दीप जलाता है और अंधेरे में भी किसी की सलामती की प्रार्थना करता रहता है। रातें अब पहले जैसी नहीं रही, पहले वे सपनों का आंगन थी, अब वे प्रतीक्षा का मठ बन गई है। हर पहर एक नई तड़प लेकर आता है। हर घड़ी की टिक टिक ऐसा लगता है जैसे कोई अनसुना आलाप बार बार उसी पीड़ा को दोहरा रहा हो। मैं खिड़की खोल कर आसमान देखता हूँ और सोचता हूँ, क्या उसी चांद को तुम भी देख रहे हो? कभी किसी पुराने रास्ते से गुजरता हूँ तो पत्तों की सरसराहट में तुम्हारे कदमों की आहट सुनाई देती है। किसी मंदिर की घंटी बजती है तो लगता है जैसे तुम्हारी आवाज ने मुझे पुकारा हो। लेकिन जब मुड़कर देखता हूँ, वहां सिर्फ हवा होती है और मेरा अकेलापन। विरह का अपना एक संगीत होता है, उसमें तेज स्वर नहीं होते, वो धीरे धीरे आत्मा में उतरता है। किसी राग भैरवी की अंतिम तान की तरह मन में ठहर जाता है। उसमें आंसू भी होते हैं, प्रार्थना भी, और एक ऐसी शांति भी जो केवल बहुत गहरे दुख के बाद जन्म लेती है। यदि कभी तुम्हें मेरी याद आए तो मुझे उस व्यक्ति की तरह याद करना जिसने तुम्हें पाने से अधिक तुम्हारी मुस्कान को चाहा, जिसमें अपने हिस्से के सुख से पहले तुम्हारी खुशी की कामना की, जिसने बिछड़ कर भी तुम्हारे लिए कोई कटु शब्द नहीं रखा। समय शायद एक दिन इस दर्द की धार को कुंद कर देगा, पर प्रेम की गरिमा को नहीं मिटा। सांझ की अंतिम किरण जब मंदिर की सीढ़ियों पर ठहर कर धीरे धीरे ओझल हो गई, तब लगा जैसे दिन अपने साथ मेरी आखिरी मुस्कान भी ले गया। आकाश में चांद तो निकला, मगर उसकी चांदनी में वो अपनापन नहीं था जो कभी तुम्हारी आंखों में दिखाई देता था। हवाएं चलती रही, पेड़ झूमते रहे, नदी बहती रही, पर मेरे भीतर समय जैसे किसी एक अधूरे क्षण में ठहर गया। मैंने सोचा था कि स्मृतियां
समय के साथ धुंधली हो जाएंगी। मगर हुआ इसके विपरीत। हर बीतता दिन तुम्हारी याद को और स्पष्ट करता गया। तुम्हारी हंसी आज भी उतनी ही ताजा सुनाई देती है, जैसे किसी दूर बैठे गायक ने अभी अभी कोई पुराना राग छेड़ा हो। तुम्हारी खामोशी भी मेरे लिए एक संपूर्ण गीत थी, जिसे मैं आज तक भूल नहीं पाया। कभी इसी आंगन में बसंत उतरता था, आम्र मंजरी की सुगंध हवा में घुलती थी, कोयल की तान सुबह को जगाती थी और मन में अनगिनत स्वप्न जन्म लेते थे। आज वही आंगन सूना है, दीप जलता है, पर उसका प्रकाश भी जैसे अपने ही धुएं में खो जाता है। फूल खिलते हैं पर उनकी महक तक पहुंचने से पहले ही विरह की आहें उन्हें अपने साथ बहा ले जाती है। मैंने तुम्हें दोष देने की बहुत कोशिश की, लेकिन हर बार अपना ही दिल मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। उसने कहा, सच्चा प्रेम हिसाब नहीं रखता, वो शिकायतों की भाषा नहीं जानता, वो तो बस स्मृतियों के दीप जलाता है और अंधेरे में भी किसी की सलामती की प्रार्थना करता रहता है। रातें अब पहले जैसी नहीं रही, पहले वे सपनों का आंगन थी, अब वे प्रतीक्षा का मठ बन गई है। हर पहर एक नई तड़प लेकर आता है, हर घड़ी की टिक टिक ऐसा लगता है जैसे कोई अनसुना आलाप बार बार उसी पीड़ा को दोहरा रहा हो। मैं खिड़की खोल कर आसमान देखता हूँ और सोचता हूँ, क्या उसी चांद को तुम भी देख रहे हो। कभी किसी पुराने रास्ते से गुजरता हूँ तो पत्तों की सरसराहट में तुम्हारे कदमों की आहट सुनाई देती है। किसी मंदिर की घंटी बजती है तो लगता है जैसे तुम्हारी आवाज ने मुझे पुकारा हो। लेकिन जब मुड़कर देखता हूँ, वहां सिर्फ हवा होती है और मेरा अकेलापन। विरह का अपना एक संगीत होता है, उसमें तेज स्वर नहीं होते, वो धीरे धीरे आत्मा में उतरता है। वो किसी राग भैरवी की अंतिम तान की तरह मन में ठहर जाता है। उसमें आंसू भी होते हैं, प्रार्थना भी, और एक ऐसी शांति भी जो केवल बहुत गहरे दुख के बाद जन्म लेती है। यदि कभी तुम्हें मेरी याद आए तो मुझे उस व्यक्ति की तरह याद करना जिसने तुम्हें पाने से अधिक तुम्हारी मुस्कान को चाहा, जिसने अपने हिस्से के सुख से पहले तुम्हारी खुशी की कामना की, जिसने बिछड़ कर भी तुम्हारे लिए कोई कटु शब्द नहीं रखा। समय शायद एक दिन इस दर्द की धार को कुंद कर देगा, पर प्रेम की गरिमा को नहीं मिटा।
मंदिर की सीढ़ियों पर ठहर कर धीरे धीरे ओझल हो गई। तब लगा जैसे दिन अपने साथ मेरी आखिरी मुस्कान भी ले गया। आकाश में चांद तो निकला, मगर उसकी चांदनी में वो अपनापन नहीं था जो कभी तुम्हारी आंखों में दिखाई देता था। हवाएं चलती रही, पेड़ झूमते रहे, नदी बहती रही, पर मेरे भीतर समय जैसे किसी एक अधूरे क्षण में ठहर गया। मैंने सोचा था कि स्मृतियां समय के साथ धुंधली हो जाएंगी, मगर हुआ इसके विपरीत। हर बीतता दिन तुम्हारी याद को और स्पष्ट करता गया। तुम्हारी हंसी आज भी उतनी ही ताजा सुनाई देती है, जैसे किसी दूर बैठे गायक ने अभी अभी कोई पुराना राग छेड़ा हो। तुम्हारी खामोशी भी मेरे लिए एक संपूर्ण गीत थी, जिसे मैं आज तक भूल नहीं पाया। कभी इसी आंगन में बसंत उतरता था, आम्र मंजरी की सुगंध हवा में घुलती थी, कोयल की तान सुबह को जगाती थी, और मन में अनगिनत स्वप्न जन्म लेते थे। आज वही आंगन सूना है, दीप जलता है, पर उसका प्रकाश भी जैसे अपने ही धुएं में खो जाता है। फूल खिलते हैं पर उनकी महक तक पहुंचने से पहले ही विरह की आहें उन्हें अपने साथ बहा ले जाती है। मैंने तुम्हें दोष देने की बहुत कोशिश की, लेकिन हर बार अपना ही दिल मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। उसने कहा, सच्चा प्रेम हिसाब नहीं रखता, वो शिकायतों की भाषा नहीं जानता, वो तो बस स्मृतियों के दीप जलाता है, और अंधेरे में भी किसी की सलामती की प्रार्थना करता रहता है। रातें अब पहले जैसी नहीं रही, पहले वे सपनों का आंगन थी, अब वे प्रतीक्षा का मठ बन गई है। हर पहर एक नई तड़प लेकर आता है, हर घड़ी की टिक टिक ऐसा लगता है जैसे कोई अनसुना आलाप बार बार उसी पीड़ा को दोहरा रहा हो। मैं खिड़की खोल कर आसमान देखता हूँ और सोचता हूँ, क्या उसी चांद को तुम भी देख रहे हो? कभी किसी पुराने रास्ते से गुजरता हूँ तो पत्तों की सरसराहट में तुम्हारे कदमों की आहट सुनाई देती है। किसी मंदिर की घंटी बजती है तो लगता है जैसे तुम्हारी आवाज ने मुझे पुकारा हो। लेकिन जब मुड़कर देखता हूँ वहां सिर्फ हवा होती है और मेरा अकेलापन। विरह का अपना एक संगीत होता है, उसमें तेज स्वर नहीं होते, वो धीरे धीरे आत्मा में उतरता है। वो किसी राग भैरवी की अंतिम तान की तरह मन में ठहर जाता है। उसमें आंसू भी होते हैं, प्रार्थना भी, और एक ऐसी शांति भी जो केवल बहुत गहरे दुख के बाद जन्म लेती है। यदि कभी तुम्हें मेरी याद आए तो
मुझे उस व्यक्ति की तरह याद करना जिसने तुम्हें पाने से अधिक तुम्हारी मुस्कान को चाहा, जिसमें अपने हिस्से के सुख से पहले तुम्हारी खुशी की कामना की, जिसने बिछड़ कर भी तुम्हारे लिए कोई कटु शब्द नहीं रखा। समय शायद एक दिन इस दर्द की धार को कुंद कर देगा, पर प्रेम की गरिमा को नहीं मिटा। अंतिम किरण जब मंदिर की सीढ़ियों पर ठहर कर धीरे धीरे ओझल हो गई, तब लगा जैसे दिन अपने साथ मेरी आखिरी मुस्कान भी ले गया। आकाश में चांद तो निकला, मगर उसकी चांदनी में वो अपनापन नहीं था जो कभी तुम्हारी आंखों में दिखाई देता था। हवाएं चलती रही, पेड़ झूमते रहे, नदी बहती रही, पर मेरे भीतर समय जैसे किसी एक अधूरे क्षण में ठहर